इस दादाजी ने तूफान के बाद एक छोटे से गौरैया पक्षी को बचाकर अपने घर ले आए। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि यह नन्हा पक्षी उनसे इतना जुड़ जाएगा। दादाजी ने उसे रोज अच्छे और पौष्टिक भोजन से उसकी देखभाल की, जिससे वह मजबूत और स्वस्थ हो गया। वे उसे समय समय पर नहलाते, जिससे वह साफ सुथरा और खुश रहता। दादाजी और गौरैया का रिश्ता दिन ब दिन गहरा होता गया। वे अक्सर साथ में खाना खाते और दादाजी उसे अपनी थाली से ही खाना खिलाते। गौरैया ने उनसे इतना लगाव कर लिया कि वह दिन भर उनके पास ही रहती। वह उनके साथ खेलती, उनके फोन पर बैठ जाती और उन्हें प्यार से चोंच से चूमती। गौरैया ने अपने प्यार का इजहार कई प्यारे तरीकों से किया। सबसे खास बात यह थी कि वह दादाजी की हथेली पर आराम से सो जाती।